ले जी दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से हम पहुंच चुके हैं डेरा गाजी खान बकरा मंडी पर। आज मैंने इस वीडियो के अंदर आप दोस्तों को सिर्फ छोटे बच्चों का शौक करवाना है। नन्हे मुन्ने से बच्चे जो होते हैं, आज अल्हम्दुलिल्लाह से उन्हीं तरह के बकरों के बच्चों का शौक करवाने का, यानी कि मक्खी चीने भी हैं, ब्लैक बीतल के अंदर भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह से यानी कि नाची डांसर बच्चे भी हैं। माशाल्लाह भाई से पूछते हैं ये कुल टोटल कितनी तादाद के अंदर जानवर हैं और इनकी एज पर क्या होगी, वो भी मैंने आप दोस्तों के साथ गाइडलाइन करना है। रिक्वेस्ट ही है ये मेरे भाई, वीडियो को मुकम्मल आवाज़ करें। जितना मेरे से कापलेट ताउन होगा ना, इंशाल्लाह ताला से राइड जितना भी काम हो सका ना, मैं इंशाल्लाह ताला से करवाऊंगा। आप दोस्तों ने वीडियो के साथ जुड़ के रह जाइए। इसमें ये होगा ना कि मेरे भाई आपको घर बैठे